कार्स को यूनिक और लग्जरी बनाने के लिए उसमें बहुत सी चीजों का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, लेकिन एक ऐसी कंपनी है जो अपनी कार में गोल्ड का यूज करती है। लेकिन ये काम किसी तरह के शो ऑफ के लिए नहीं बल्कि कार को और बेहतर करने के लिए किया जाता है। तो इस कंपनी का नाम है मैक्लेरन और ये कंपनी अपनी फार्मूला 1 कार्स में गोल्ड का यूज करती है। ये कार 350 किलोमीटर/आवर की स्पीड से चलती है। इस कार का इंजन बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस करता है और इस हीट की वजह से इस गाड़ी की फ्यूल लाइंस और फ्यूल टैंक्स डैमेज ना हो जाएं। इसलिए ही गोल्ड फॉइल्स को इन गाड़ियों में एज अ हीट रिफ्लेक्टर के तौर पर यूज किया जाता है।